बात सच्ची है मगर थोड़ी सी कड़वी है। चूहा अगर पत्थर का हो तो सब लोग उसको पूजने लगते हैं, लेकिन वही चूहा अगर जिंदा दिख जाए उनको तो मारने के लिए दौड़ते हैं। ऐसे ही सांप अगर पत्थर का है तो लोग उसकी पूजा करते हैं, लेकिन वही सांप अगर उनको कहीं दिख जाए तो उनको मारने के लिए दौड़ते हैं। ऐसे ही माँ बाप की तस्वीरें अगर दीवारों पे टंगी हुई है, लोग उनको देखकर सोचकर आंसू बहाते हैं, उनको याद करते हैं, लेकिन जीते जी उनकी कद्र बहुत कम करते हैं। इसलिए प्यार और इज्जत देनी है तो मरने के बाद नहीं, उनके जिंदा रहने पर दो, है ना।